अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, हैप्पी शैप्पी होंगे। वीडियो कंटिन्यू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें एंड बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। थैंक यू सो मच जी। तो सबसे पहले जी, इतनी लेट वीडियो अपलोड करने के लिए बहुत बहुत सॉरी। वजह ये थी कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी, मुझे नज़ला खांसी बहुत ज़्यादा हो गया था, जिसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड करने की कंडीशन में नहीं थी। इसलिए मेरी वीडियो बहुत लेट अपलोड हुई, तकरीबन पूरे एक हफ्ते बाद। उसके लिए बहुत ज़्यादा सॉरी। तो जी, मैंने सोचा कि अपनी आज की वीडियो में जो पीछे 7 दिन का एक्सपीरियंस रहा है उसको थोड़ा सा शेयर किया जाए, क्योंकि सर्दियां आ रही हैं, मौसम इस तरह का है कि आपको नज़ला खांसी ज़ुकाम बहुत ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम है ये। उसकी वजह ये होती है कि हम अपने पानी की इंटेक कम कर देते हैं, पानी पीना कम कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म में गर्मी हो जाती है। तो वो जी इस सूरत में निकलती है कि हमें नज़ला रहता है, खांसी रहती है, ज़ुकाम रहता है। सर्दियों में हम ज़्यादातर गर्म चीज़ें खाते हैं, फ़िश खाते हैं, ड्राई फ्रूट्स खाते हैं। गर्म चीज़ें तो हम खा लेते हैं लेकिन हम पानी नहीं पीते। तो वो गर्म चीज़ें हमारे जिस्म में जाके हीट कर देती हैं। हीट करने की वजह से हमारे गले पे इफेक्ट हो जाता है, हमें नज़ला ये वो इस तरह के प्रॉब्लम्स होते रहते हैं। बुखार हो जाता है, बच्चों को हो जाता है, बड़ों को हो जाता है, क्योंकि पानी हम नहीं पीते। इसलिए चाहे सर्दियाँ हो चाहे गर्मियाँ हो, आपको पानी की इंटेक पूरी रखनी चाहिए। आपको पानी पीना छोड़ना नहीं चाहिए। तो जी, इस पूरे टाइम पीरियड में मैंने एक कहवा यूज़ किया, दवाइयाँ भी बहुत सारी खाई, मेडिसिन्स खाई, सिरप पिए, सब कुछ किया, लेकिन मैंने ऐसा एक कहवा यूज़ किया जिसकी वजह से मुझे 2 दिन में मेरा गला कमाल का ठीक हुआ यार। बहुत ज़बरदस्त किस्म का मेरा गला फिट हो गया। मेरी आवाज़ वाला किस तरह की हो गई थी करके जो आवाज़ होती, उस तरह की आवाज़ हो गई थी कि निकल ही नहीं रही थी, बिल्कुल मुकम्मल तरीके में बैठ गई थी आवाज़। तो अब माशाल्लाह आप रिज़ल्ट देख रहे हैं, कहवे का कमाल का रिज़ल्ट हुआ है। गला शला काफ़ी हद तक साफ़ हो गया हुआ है। तो मैंने कहा अपने व्यूवर्स के साथ कहवे की रेसिपी शेयर की जाए ताकि वो भी पूरी सर्दियाँ ये यूज़ करें और उनको ज़्यादा देर गले की प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। ठीक हो गया। तो अब हम चलते हैं अपने कहवे की रेसिपी की तरफ। जी, तो कहवा बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए 1 कप पानी एंड हमें चाहिए 4 से 5 पत्ते पुदीने के एंड ये बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस 2 से 3 अदरक के, बहुत छोटे पीसेस लेने हैं आपने। एंड थोड़ी सी हमें पत्ती चाहिए होगी, बिल्कुल थोड़ी सी। एंड ये है हमारे पास फ्रेश देसी घी। बस ये 3-4 चीज़ें हमें चाहिए अपना कहवा बनाने के लिए। अब हम जी स्टार्ट करते हैं अपना कहवा। ये जी हमने अपना सॉस पैन रखा हुआ है चूल्हे पे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। आपने इस कप को ना तकरीबन आधे से थोड़ा सा ज़्यादा रहने देना है, बाकी सारा आपने इस पानी को पका लेना है। तो साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे अदरक एंड पुदीना, और साथ हम इसमें ऐड करेंगे अब अपनी पत्ती, बिल्कुल थोड़ी सी पत्ती ऐड करेंगे। ये रही पत्ती, बिल्कुल थोड़ी सी पत्ती लेनी है आपने। इसको अच्छे तरीके से आपने पका लेना है ताकि अदरक का जितना भी रस है वो इसमें निकल जाए, पुदीना भी अपनी अच्छे तरीके से फ्रेगरेंस इसमें छोड़ दे। एंड जो है ना पत्ती, वो बिल्कुल लाइट सी आपने डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी इसमें, वो सिर्फ हमने टेस्ट देने के लिए डालनी है। और बहुत थोड़ी सी चीनी भी ऐड कर सकते हैं आप, बहुत थोड़ी करनी है ऐड, ज़्यादा नहीं करनी। ये ओके हो गया। बिल्कुल दरमियानी आग पे आपने इसको पका लेना है, अच्छे तरीके से इसको पका लेना है। ये तकरीबन हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा रह जाए बस।
बाकी ये सारा पक जाए और अच्छे तरीके से सारी चीज़ें अपना टेस्ट दे दें इसको। ये जी हम अपना कहवा अब करने लगे हैं स्टेन। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच देसी घी का। ये है जी हमारे पास देसी घी, 1 चम्मच हम इसमें करेंगे ऐड। देसी घी इसके लिए कि आपके गले की जो ड्राइनेस है ना उसको ख़त्म करने के लिए। तो ये है जी हमारा कहवा जो हमने बनाया था। बहुत ही अच्छा और बहुत ही मज़े का जायका है इसका। बद जायका नहीं है, गंदा जायका नहीं है, अच्छा जायका है। इसको आपने सुबह और रात को 2 दफ़ा पीना है और इंशाल्लाह आपको 1 से 2 दिन में बहुत अच्छा रिजल्ट आपके सामने आएगा। आपका गला जितना मर्ज़ी ख़राब होना, आप इसको लाजमी इस्तेमाल करें। बहुत बेस्ट चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है। आपकी इवन जो सांस की नाली में जो ड्राइनेस हो जाती है ना, जो हमारी नाली होती है, हमें इसमें ड्राइनेस महसूस होती है समटाइम, गर्मी की वजह से हो जाती है, उसके लिए भी बहुत बेस्ट है। देसी घी तो बहुत ही कमाल की चीज़ है ना, आपके ड्राइनेस को ख़त्म करता है ये। मज़ा आ जाता है पी के एक दफ़ा का। इसको आप दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें एंड इंशाल्लाह आपको बहुत जल्दी फ़र्क पड़ेगा, आपका गला बहुत जल्दी सही ठीक हो जाएगा। तो जी ये था हमारा कहवा। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा और आप इसे ट्राई भी करेंगे। ट्राई लाजमी कीजिएगा। गला ऐसी चीज़ है जो ज़्यादा देर तक ख़राब बर्दाश्त बिल्कुल नहीं होती, ऐसा ही है ना। तो इसे लाजमी ट्राई कीजिएगा ताकि आप जल्दी से जल्दी अपना गला ठीक कर सकें और आराम हासिल कर सकें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।